भाई मैं आपको बेहद टच चीज दिखा रहा हूँ, ठीक है भाई। इस बंदे को देखो भाई, ये काफी ज्यादा अच्छा ग्लेजिश दिखाते हैं, ठीक है। अभी देखो बने हैं ना, लास्ट तक इसमें देखना ग्लेजिश मतलब, और लास्ट में हाँ इसमें कलर वाला इफेक्ट भी दिखाते हैं भाई, वो भी देखो आप लोग, ठीक है। लास्ट तक बने रहो और देखते रहो भाई, मजे लाइफ में लाइक सब्सक्राइब